हाय गाइस, आई होप आप सब बिल्कुल मज़े में होंगे। गाइस, आपने भी मेरी तरह एक बोया माइक लिया होगा 1600 रुपये का, 1700 रुपये का। गाइस, मैंने एक बोया माइक लिया 1600 रुपये में पाकिस्तान में। गाइस, जब मैंने यहाँ पे घर बैठे स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में साउंड बहुत कम था, जो आवाज़ थी वो बहुत ज़्यादा कम थी। फिर उसके बाद दुकानदार के पास गया, दूसरा ले आया, जब दूसरा चेक किया उसकी भी साउंड बहुत कम थी। फिर उसके बाद दोबारा गया, जब चेक किया तो कैमरे में सही काम कर रहा था, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर काम नहीं कर रहा था। साउंड बहुत कम थी, जो उसकी आवाज़ थी वो बहुत कम थी। गाइस, मैं बहुत परेशान हो गया। मैंने कहा वैसे बस 1600 रुपये खर्च हो गए और ज़ाया हो गए। लेकिन काफ़ी रिसर्च के बाद जब मैंने यूट्यूब पर चेक किया तो वहाँ पे यही बोल रहे थे लोग कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर बोया माइक काम नहीं कर रहा। वहाँ पे बहुत सारे वीडियो थे, कोई कहता है वॉइस अलहदा रिकॉर्ड करो, जो वीडियो है वो अलहदा रिकॉर्ड करो, कोई कह रहा है ये करो, कोई कह रहा है वो करो। काफ़ी वक्त बाद तकरीबन 3-4 दिन लगाने के बाद मुझे एक स्क्रीन रिकॉर्डर मिला, जो आपको प्ले स्टोर में नहीं मिलेगा। मैंने अलग तरीके से ढूंढा उसको। सो गाइज, आज मैं ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व करने वाला हूँ। अगर सॉल्व नहीं किया गाइज, आप हमें डिसलाइक कर सकते हैं और कमेंट में आप जो भी कर सकते हैं, फिर आपकी मर्ज़ी होगी। और मैं भी गाइस प्रैक्टिकल आपको करके दूंगा। दूसरे स्क्रीन रिकॉर्डिंग से भी आप देख सकते हैं। और जो वीडियो जो रिकॉर्ड हो रही है, ये मैंने जिसके बारे में कह रहा हूँ, ये नया वाला स्क्रीन रिकॉर्डर है जिससे बोया माइक काम कर रहा है, और ये वीडियो भी बोया माइक से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सो चलिए गाइस, वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आप उस स्क्रीन रिकॉर्डर को चेक करें जिसमें बोया माइक काम नहीं कर रहा। आई होप आप सब बिल्कुल मजे में होंगे। गाइस, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को जरूर लाइक कर देना। गाइस, नया यूट्यूब पर प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो आपको इस चैनल में मिलेंगे। सो गाइस, आई होप आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। गाइस, आई होप आपने फ़र्क तलाश कर लिया होगा। अभी इस स्क्रीन रिकॉर्डर की आवाज़ को देख ले और जो पिछला वाला, मेरे ख्याल में आपने सुना भी होगा, इतनी कम वॉइस थी। सो गाइस, ये स्क्रीन रिकॉर्डर का डाउनलोड करना, इंस्टॉल करने का तरीका मैं बताऊंगा। गाइस, ये जो एक वेबसाइट है, इस वेबसाइट के ज़रिए हम इसको डाउनलोड करेंगे और उस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और डिस्क्रिप्शन में आप जैसे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली डाउनलोड का ऑप्शन आपको शो होगा। वैसे बहुत लंबा प्रोसेस है, आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन के ज़रिए आप जा सकते हैं। सो गाइस, यहाँ पे हमने आप जैसे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपके सामने इस तरह इंटरफेस आएगा, और इसका स्क्रीन रिकॉर्डर का नाम एक्स रिकॉर्डर नेम है। और यहाँ पे आपने जाना है डाउनलोड APK, इस पे हमने क्लिक करना है। और इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ सेकंड हमने वेट करना होगा, 3, 2, 1। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने सबसे पहला वाला जो फाइल है इस पे हमने क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद मैंने एक दफ़ा डाउनलोड किया हुआ है। यहाँ पे मैं आपके साथ डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, लेकिन मुझे डाउनलोड अगेन का ऑप्शन दे रहा है। सो मैं डाउनलोड दोबारा नहीं कर सकता, आपने सिर्फ डाउनलोड पे क्लिक करना है और डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी। यहाँ पे इस तरह से डाउनलोडिंग शुरू होगी और उसके बाद आपने उसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल का ऑप्शन खुद ब खुद दे देगा। और उसके बाद ओपन करेंगे तो कुछ सेटिंग है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। सो आप इसको जब ओपन करेंगे, ये स्क्रीन रिकॉर्डर है एक्स रिकॉर्डर, ओपन करेंगे। ये देखिए, मैंने सबसे पहले कुछ स्किप वगैरह का उसको आपने स्किप करना है, फिर डायरेक्टली आपने जाना है सेटिंग पर। जब आप इसको ओपन करोगे तो आपने यहाँ पे सेटिंग पे जाना है। और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे ऑडियो सेटिंग मिलेगा। यहाँ पे ऑडियो सेटिंग पे आप क्लिक करोगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऊपर वाला म्यूट है और माइक्रोफोन इंटरनल ऑडियो। आपने सिर्फ और सिर्फ माइक्रोफोन करना है, अपने माइक्रोफोन पे क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे सबसे पहले आपको 100 दिखाया होगा, 100% इसका साउंड, लेकिन आपने उसको आगे करके
200 पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे नॉइज़ का जो रिडक्शन है इस पर टिक का मार्क लगेगा, अपने इसको हटा लेना है। ये टिक से आप इसको हटा लेंगे, वॉल्यूम 200 करेंगे, टिक से हटा लेंगे और यहाँ पे आपने माइक्रोफोन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप बैक आएंगे और यहाँ पे वीडियो सेटिंग पे जाएंगे और वीडियो सेटिंग सीन रिकॉर्डर चल रही है उस वजह से ये ओपन नहीं होगा। मैं ये बताऊंगा कि जब आप वीडियो सेटिंग पे जाएंगे तो इसको 1080p पे करना है। 1080p से मुराद आपकी जो वीडियो है वो हाई रेजोल्यूशन में होगी, वो स्क्रीन से ही साफ दिखाएगा। तो इसको आपने वीडियो सेटिंग 1080p पे क्लिक करना है। इसके अलावा और कोई सेटिंग नहीं है। आप बैक आ जाएंगे और आप खुद यहाँ पे इसके बाद आपने डायरेक्टली इसको ट्राई करना है, चेक करना है। और आगे जाने से चेक करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें।